हो गया। अब बोलो। तेल गरम हो रहा है। हेलो गाइड्स, आपको आज पार्टी स्टाइल भटे की सब्जी बनाना बता रही हूँ। ये मैंने कढ़ैया में तेल रख के गरम कर लिया है। अब इसको फ्राई करेंगे भटे को। अब देख सकते हैं भटे फ्राई हो रहे हैं। दूर से दिखता है, पास से नहीं दूर है ना, तो दिखता है। पास से नजर कम। पकवान बनाने में जरूर सीखा। देखिए गाइस, अभी ये भटे तले जा रहे हैं। इसके बाद अपन आलू तलेंगे। ये देखिए, देखिए भटे लाल हो चुके हैं। और अपन आलू तलेंगे। आलू भटे की सब्जी तो अपन रोज घर में खाते हैं। अलग तरीके से बनाएंगे तो स्वाद बढ़ता है। बच्चे भी खुश होके खाते हैं, पति भी खुश होके खाते हैं। ये मैंने बरिया रखी है, कुमड़े की है ये। इसको भी सब्जी में डालेंगे, इसको भी तल लें। ये देखिए बरिया भी लाल हो गई है। इसको निकाल लेंगे। और इसमें अपन आलू फ्राई करेंगे। रोटी बनाओगी? हमारी रोटी बना देना क्या? देखिए अब आलू फ्राई हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये सब मैंने धो के लिया था। ये मत सोचिए कि धुले नहीं थे, ये सब धुले हुए हैं। मैंने धो के ली थी सब। जब तक ये फ्राई हो रहे, जब तक मसाले की तैयारी कर लेते हैं।
आलू भी लगभग फ्राई हो चुके हैं, ये देख सकते हैं। आलू फ्राई हो चुके हैं, आलू को निकालेंगे। मैं कोई भी चीज़ ज़्यादा लाल नहीं कर रही हूँ, ये देखिए। तेल को कम कर रही हूँ क्योंकि इसमें तेल ज़्यादा है कढ़ाई में। एक कटोरी के लगभग मैंने तेल लिया है। अब इसमें डालेंगे अपन मेथी, आधी चम्मच के करीबन मेथी ली हूँ। अब इसमें डालेंगे प्याज। मैंने मसाला नहीं पीसी हूँ क्योंकि ज़्यादा मसाले वाले सब्जी मेरे घर में नहीं खाते, इसलिए आप चाहे तो मसाला पीस सकते हैं, ये अपनी अपनी पसंद है। इसको लाल होने तक रोकेंगे अपन। हरी मिर्ची नहीं है। इसमें मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ। ये है अपना देसी स्टाइल। इन्हीं सब चीज़ों को लाल होने तक भूनेंगे। देखिए अभी लाल नहीं हुआ है।
हम इसमें डालेंगे अपन फ्राई करे हुए आलू और भटे। तो मिलाएंगे। अब इसमें डालेंगे, इसमें मैंने 1.5 चम्मच नमक लिया है। आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। एक चम्मच मिर्ची, आधी चम्मच हल्दी। ये देखिए, और 2 चम्मच धना। इन सब चीज़ों को मिलाएंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं सब्जी। ये देखिए, अब इसमें डालेंगे, गैस मत्ती कर दिए हैं। अब इसमें डालेंगे 2 टमाटर बारीक कटे हुए। इसको 5 मिनट के लिए ढाँक देंगे। तब तक मैं धनिया काट लेती हूँ। मेरी सब्जियां सभी पक चुकी हैं, इसलिए मैं गैस तेज करी हूँ। आप अपने हिसाब से पका सकते हैं। देखिए, इसमें डालेंगे पानी। मैं ज़्यादा करी गरम मसालों का इस्तेमाल नहीं करती, आप देख सकते हैं। देखिए, इसमें डालेंगे धनिया।
आप सब्जी का लुक देख सकते हैं। देखिए ये सब्जी बन के तैयार है। इसमें कोई गलती हुई हो तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं।